أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من آج مارچ 1981 کی 6 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ المؤمن کی آیت 64 سے ہو رہا ہے 40/64 سابقہ آیات میں مخالفین کو بتایا گیا تھا کہ یہ جو تم ناحق ضد کرتے ہو جہود کرتے ہو دل تمہارا مانتا ہے لیکن اپنی ضد کی بنا پر زبان سے انکار کیے جا رہے ہو انکار ہی نہیں کیے جا رہے سرکشی برت رہے ہو مخالفت پہ اتر آئے ہو میدان جنگ تک جانے کی تیاریاں کر رہے ہو بہت کہا یہ گیا تھا کہ کائناتی خدا کے متعلق تو تمہارا ایمان ہے قدم قدم پہ تم سے پوچھتے ہیں تو تم کہتے ہو کہ ٹھیک ہے زمین بھی اس نے بنائی آسمان بھی اس نے بنایا بارش بھی وہ برساتا ہے تو تمہاری اپنی دنیا جو ہے اس میں پھر خدا کیوں نہیں آ رہا یہ الگ دنیا ہے اس خارجی کائنات سے تو اسی صورت میں اسی روانی کے اندر قرآن دلائل دیے چلا آ رہا تھا خارجی دنیا کا تعلق انسانوں سے کہا یہ ہے کہ اگر اس کا تعلق کسی اور مخلوق سے ہوتا تو تم کہتے کہ صاحب ٹھیک ہے خارجی دنیا میں قوانین کی کار فرمائی کے دلائل جو آپ لا رہے ہیں ہمیں اس سے کیا واسطہ ہے کہا کہ اتنا گہرا تعلق ہے تمہاری زندگی کا دار و مدار ان قوانین پر ہے جو خارجی دنیا کے اندر کار فرما ہیں ان قوانین کے مطابق بارش نہ ہو زندگی باقی نہ رہے بارش ہو وہ تھمے نہیں سیلاب میں ختم ہو جاؤ یہ جو لگے بندے قانون کے تابع گردش لیل و نہار شمس و قمر ان کی ہواؤں کا اختلاف تصریف الریاح یہ ساری چیزیں ہمارے قانون کے ماتحت چلتی ہیں تو ان کا تعلق تمہاری زندگی سے ہے اس حد تک تو تم اقرار بھی کرتے ہو اور ان سے فائدہ بھی اٹھاتے ہو لیکن جب انہی قوانین کے متعلق ہم کہتے ہیں کہ یہ جو تمہارا میں یہ عرض کروں کہ یہ جو قوانین خداوندی اور اللہ تعالیٰ بار بار زور دیتا ہے کہ ان کی عطایت کرو ان کا اتباع کرو تو وہ اس لیے نہیں ہے کہ کوئی اس کا اپنا پروگرام ہے جو رکا ہوا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے مطابق کام کرو تو ہمارا کام ہو جائے غنی العالمین وہ تو کائنات سے مستغنی ہے تمہارا اس کا کوئی کام نہیں ہے اس میں تمہارا ہی فائدہ اور تمہارا ہی بھلا ہے اور یہ جو فرق بتایا ہے قرآن نے کہا ہے یہ تو تمہارا اور خارجی اشیاء کا باہمی تعلق ہے اور کتنا گہرا تعلق ہے تمہاری زندگی سے ہوا نہ رہے یہاں تو 5 منٹ کے اندر اندر ساری مخلوق اس قرہ ارض کی ختم ہو جائے کہا کہ یہ اب جو ہم قوانین دے رہے ہیں اس میں انسانوں کا انسانوں سے واسطہ پڑتا ہے وہ اس کے لیے ایک خاص عدل کے نظام کے تابع انسانوں کے انسانوں سے معاملات کو طے کرنے کے لیے اس نے یہ قوانین دیے ہیں تمہارا ہی اس میں فائدہ ہے تمہارا ہی اس میں بھلا ہے تو وہ خارجی کائنات کے نظام کو سامنے لاتا ہے اس دلیل کے لیے اور یہاں سے نگاہ کا رخ ادھر بدلتا ہے کہ پھر وہاں سے انسانوں کی دنیا کی طرف بھی تو آؤ نا اسی لیے وہ کہتا ہے کہ فاننا تو فکون کہ جب ادھر ہم تمہیں کہتے ہیں تو پھر تم الٹے کیسے پھر جاتے ہو اب اس آیت میں جہاں سے درس شروع ہوتا ہے پھر وہی لے کے آیا خارجی کائنات کا نظام اور قوانین اور اس کا گہرا تعلق انسانوں کی زندگی کے ساتھ ان کی ربوبیت کے ساتھ ان کی نشو و نما کے ساتھ یہ سب باہر بچھا دیجیے کرسیاں لوگ آ رہے ہیں جگہ نہیں مل رہی ان کو
कहा कि अल्लाह الذي جعل لكم الارض قرارا والسماء بناء وصوركم فاحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. कहा खुदा वो है कि जिसने इस अर्ज को तुम्हारे लिए, अब ये लफ्ज करार आया है, ये बड़े गहरे मानी का शब्द है. वैसे तो इसको कहते हैं ठहरने की जगह, करार आना, मुस्तकर यहां से लफ्ज आया है ठहरने का मकाम. एक तो अर्ज को करार, दो बातें हैं इसके अंदर. अर्ज इतनी तेजी से घूम रही है कि बाहर की दुनिया में अर्ज को छोड़कर कोई शय भी इतनी तेजी से घूमे तो उसके ऊपर कोई ठहर ही नहीं सकता, बैठ ही नहीं सकता, खड़ा नहीं हो सकता. इतनी तेज रफ्तारी से ये घूम रही है ये अर्ज हमारी. और हमारी ये कैफियत कि न सिर्फ ये कि निहायत इत्मीनान से इसके ऊपर चलते हैं, फिरते हैं, बैठते हैं, लेटते हैं, सोते हैं, बल्कि इसकी इस गर्दिश का हमें एहसास तक नहीं होता कि ये घूम रही है, चल रही है. तो इस किस्म की चीज कि जो इतनी तेज रफ्तार हो अपनी गर्दिश में, उसको ठहरने की जगह बना देना. गौर कीजिएगा कि ये पहली चीज कितनी जबरदस्त है. हम यही समझते हैं कि ये एक तो इसका जमीन का गोल होना ही हमारे जहन में नहीं आता. वो हम यही समझते हैं कि एक फ्लैट सी चीज है और खड़ी है किसी तरह से और हम उसके ऊपर रह रहे हैं. लेकिन ना ये फ्लैट सी कोई चीज है, ना ये खड़ी चीज है. इतना बड़ा गोला है ये दायरे वाला, इतनी तेजी से ये चल रही और गर्दिशें भी दोहरी गर्दिशें. एक तो अपने महवर के गिर्द इस तरह से घूम रही है और दूसरी ये निजाम शमसी के मातहत किसी जगह जा भी रही है. पूरा निजाम शमसी किसी और जगह जा रहा है. इस किस्म की दोहरी गर्दिश वाली चीज, गोल दायरे वाली चीज, और उसमें हम ठहरे हुए हैं, रह रहे हैं, साकिन हैं, सुकूनत पजीर हैं जैसे कहा जाएगा. एक तो अर्ज को कहा कि तुम्हारे लिए मुस्तकर बनाना, ठहरने की जगह बनाना, इतनी हरकत वाली शय को ठहरने की जगह बनाना. कहा देखते हो ये कानून की कार फरमाई हमारी, और इसमें तुम्हारा ही फायदा है, हमारा तो कोई अपना फायदा नहीं. दूसरी चीज खुद इंसानों के लिए, करार के माने ठीक है, ठहरना है, लेकिन अरबी जुबान में एक तो सकना ठहरना होता है, सुकून होता है, वो मस्कनत होती है. वो साकिन हमारे यहां भी लफ्ज बोलते हैं ना, जहां कोई रहने वाला हो. एक ठहरना होता है किसी मुतहर्रिक शय का, कि वो हरकत में चली आ रही है, किसी मकाम के ऊपर आके थोड़े वक्त के लिए यूं ही सुस्ताने के लिए रुक गई है. ये जो इस तरह से किसी मुतहर्रिक शय का, चलने वाली चीज का किसी जगह थोड़े वक्त के लिए रुक जाना होता है, उसे करार कहते हैं. अब उसमें देखिए ये कितनी बड़ी चीज कुरान में एक लफ्ज के अंदर कितनी बड़ी चीज कह गई. इंसानों के मुतल्लिक कहा शुरू में ही है सूरह बकरा में, वलकुम फीहा मुस्तकर्रुन व मताउन इला हीन. इस अर्ज में तुम्हारे लिए मुस्तकर है, ठहरने की जगह. तो पहली चीज तो ये है कि कोई मुतहर्रिक शय किसी मकाम पे आके रुकेगी तो उसे उसका मुस्तकर कहा जाएगा, उसे करार पजीर कहा जाएगा. तो अब एक लफ्ज में ये कह दिया कि ये जिंदगी जो है ये कारवाने हयात, पता नहीं कहां से
करोड़ों साल की इर्तकाई मनाजल तय करता हुआ मुतहर्रक हरकत में चलता हुआ आ रहा था तो वो इंसानी पैकर के अंदर ये पहुंचा और यहां आने के बाद कुछ वक्त के लिए ये रुक गया है और रुकने के बाद इसने तो फिर आगे चलना है। करार तो उसी सूरत में होगा कि एक मुतहर्रक शायद कहीं आकर थोड़े वक्त के लिए रुके और फिर आगे चले। फिर वही जो कुरान ने कहा था ना कि फिर अर्द मुस्तकर्रम व मताउन इलाहीन, वहां कहा थोड़े से वक्त के लिए तुमने यहां रुकना है। तो गोया ये जिंदगी भी जो इंसान की इस अर्ज के ऊपर है ये करार है, रुकना है, थोड़े वक्त के लिए रुकना है। जिंदगी मुतहर्रक चली आ रही, जैसे ये जो है कि चलते हुए किसी मकाम के ऊपर रुकना सूरह यासीन में है, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिन लहा, ये शम्स वो तजरीज ने बता दिया कि चला जा रहा है ये अपने मुस्तकर की तरफ जहां जाके रुकना है इस निजाम शम्सी में। ये जो चीज है ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम, ये खुदा के मुकर्रर करदा पैमाने हैं, कवानीन हैं जिनके मतहत ये सब कुछ हो रहा है। शम्स मुस्तकर तजरील मुस्तकर, इससे पेशतर ये निजाम शमसी के मुतल्लिक पहले तो मतलब उसी निजाम था उसके मुतल्लिक तो ये कहा ही नहीं जाता था। ये इस दौर में आकर जो फलकियात के मुतल्लिक अब तहकीकात हुई हैं उनकी रूह से ये चीज है कि ये शम्स ये सूरज अपने कुर्रों को साथ लेकर ये जो निजाम शमसी जिसे कहते हैं ये एक तो अपने महवर के गिर्द इस तरह से घूम रहे हैं हर कुर्रा, और पूरे का पूरा निजाम किसी और तरफ जा रहा है। ये इस दौर में ये तहकीक हुई है, इससे पहले इसका तस्वुर ही नहीं था। ज्यादा से ज्यादा अगर कहा गया था तो वही जो इनकी महावरी गर्दिश है उसी के मुतल्लिक कहा गया था, और इसके मुतल्लिक भी ये था कि ये सूरज जमीन के गिर्द घूमता है। ये चीज भी गलत थी लेकिन इसे मानते चले आ रहे थे। और जब ये पहली दफा इन्होंने कहा है बतलमूस वगैरह ने कि नहीं ये सूरज जमीन के गिर्द नहीं घूमता, जमीन इस तरह से घूमती है, तो आपको मालूम है कि ईसाइयों ने उनके खिलाफ जो मुर्तद होने का फतवा आयद किया था और फिर उसके बाद सजा दी थी कत्ल कर देने की, तो वो क्या बात थी। ईसाइयों के जेहन में ये था और वो पहले से जब कहा था कि सारा निजाम या सूरज जमीन के गिर्द गर्दिश करता है तो वो इसलिए मान रहे थे कि जमीन वो है जहां खुदा या खुदा का बेटा आया है, तो इसको सारी कायनात का मरकज होना चाहिए, तो इसलिए उस हद तक तो वो मुतमइन थे कि ये कायनात का मरकज है जिस पे खुदा का बेटा या खुदा खुद यहां आया। और अगर ये कहा जाए कि नहीं साहब ये तो बाकी कुर्रों में से एक कुर्रा है, जिस तरह बाकी कुर्रे इस तरह से सूरज के गिर्द गर्दिश कर रहे हैं ये भी उसी तरह से गर्दिश कर रहा है, इसकी वो खास मुनफरद अहमियत खत्म हो जाती थी, इसलिए उन्होंने इसकी मुखालफत की थी। ये अकायद देखिए कहां पहुंचते हैं। उसने तो आखिरी वक्त में भी कहा था जब उसे कहा है कि कह दो कि जमीन साकिन है ऐसे ही है जैसे ये पादरी कहते हैं, उसने कहा था कैसे कह दूं जब मेरी आंखें देख रही हैं कि ये मुतहर्रक है और ये सूरज के गिर्द घूमती है, तो मैं कैसे कह दूं कि ये साकिन है और सूरज इसके गिर्द घूमता है।
साइंटिस्ट तो इस तरह से हकायक को देखता है ना, और मजहब इस तरह से उसका बुतलान करता है, तब्दील करता है। ये नहीं कि वो साइंटिफिक तरीके से कहता है कि आओ तुम्हें दिखा दूं मैं, बल्कि दलील ये है कि अगर ये मान लिया जाए कि ये जमीन जो है इसको मुनफरद हैसियत हासिल नहीं है, तो हमारा अकीदा जो है कि खुदा और खुदा का बेटा इस जमीन के ऊपर आए, इसलिए कायनात में सबसे मरकजी मकाम इस जमीन को हासिल है, वो अकीदा बातिल हो रहा है हमारा। लेकिन इस किस्म के अकायद ठहर कब तक चलते? उस दौर में ये किया, आज सारे ये कुछ मान रहे हैं। साइंस तो हकायक पेश करती थी। कुरान ने कहा जाला लकुमुल अर्द करारम, अर्ज को दूसरी जगह कहा है कि ये देखते नहीं हमारा कानून के किस तेजी से ये घूम रही है और किस इत्मीनान से तुम इसके ऊपर बैठे हो। कुरान ये बता रहा है 1400 साल पहले, और ये कल की बात है जो ईसाई दुनिया ने इनके खिलाफ वो फतवा दे दिया था। करार अर्ज को बनाया, वस्समा बिनान, अजीब चीज। पहले तो समा के मुतल्लिक ही, हमारे यहां भी तो वो पुराना जैसे कि इन ईसाइयों के यहां था, मजहब की दुनिया में तो अकायद होते हैं। हमारे यहां आज तक यही माना चला जा रहा है कि ये आसमान जो है ये सूरज का डल है एक इस तरह से हमारे ऊपर, फिर सात आसमान हैं ऊपर नीचे, एक आसमान के और दूसरे आसमान के दरमियान 500 साल का फासला है, वो सालों में गिनते हैं एक से दूसरा, और सात ऊपर तले इस तरह से हैं, और वो सातवें के ऊपर फिर एक इतना बड़ा समुन्दर है, और समुन्दर के अंदर पहाड़ी बकरे खड़े हैं, और वो उसका पानी भी इतना गहरा है जो 500 साल का रास्ता जो है उतना गहरा है, और वो बकरों के घुटनों तक वो पानी आता है, बकरे इतने इतने बड़े हैं, और उन बकरों के सींगों के ऊपर खुदा का अर्श है। ईसाइयों की बात की तो हमारे चेहरे के ऊपर कुछ खावीदा से तबस्सुम की लहरें उभर आईं। इसको क्या कहेंगे आप? मजहब तो चलता ही तमाम परस्ती पर है। आज भी अगर ये चीज जो कहने वाला हो कि नहीं साहब ये इस तरह से आसमान नहीं, अर्श इस किस्म का नहीं है, तो आज भी उसके खिलाफ वही इर्तदाद का फतवा लग जाएगा आपके। कुरान ने कहा है समा के मुतल्लिक, तो उसने ये कहा, ये है कि अजीब चीज है समा, हर ऊंची चीज को कहते हैं। अब फिर ऊंची चीज के मुतल्लिक भी जहन में ये आ सकता था कि बहरहाल फिर जमीन नीचे है इनसे और ये ऊपर है इसके, तो ऊपर और नीचे का यूं तसव्वुर आता। कुरान में है कि ये बात यूं नहीं है, हर समा की एक अर्ज है और हर अर्ज का एक समा है, ये रिलेटिव चीजें हैं। हमारी जमीन से ऊपर कोई चीज है तो वो समा है, उस समा के नीचे ये अर्ज है, हमसे जो नीचे है वो हमारी अर्ज है, उसके लिए हम समा हैं। 1400 साल पेशतर अजीजा ने मान, कौन कह सकता था ये कि हर समा की एक अर्ज होती है? अगर तुम्हारी अर्ज का एक समा है तो किसी अर्ज के तुम भी समा हो। तो समा के मुतल्लिक तो ये कहा कि ये कुर्रे हैं, गर्दिश कर रहे हैं। अब ये चीज जो थी कि ये ऊपर जो हमारे यहां फजा, हर जो चीज ऊपर हो उसको समा कहते हैं अरबी जुबान के अंदर। तो हमारे ऊपर जो कुछ भी है उसके मुतल्लिक कुरान ने कहा था कि ये सक़फ़ महफूज है। ये है 21:32। जहन में नहीं आ सकता था किसी के कि ये इसको सक़फ कैसे कहा, छत कहा है, और ऐसी छत जो खुद महफूज है और तुम्हें हिफाजत में रखे हुए है, ये छत किस कैसे हो सकती है? किस तरह से इसने हमें हिफाजत में रखा हुआ है? कुरान ने तो ये कह दिया कि खुदाए अलीम का कलाम है, लेकिन इस दौर से पहले के जो इंसान थे वो तो इसको ऐसे नहीं समझ सकते थे।
हम भी जो आज इस हकीकत को समझ रहे हैं तो कोई हमारी कारीगरी नहीं है। इल्मे इंसानी इस सतह पे पहुंच चुका है कि उसने इन हकायक को बेनकाब कर दिया है, और हम शुक्रगुजार हैं उन लोगों के कि जिनको हम दहरिया और मुलहद और फासिक और फाजर कहते हैं, कि उनकी इल्मी तहकीकात ने कुरान के इन हकायक का सबूत हम पहुंचा दिया। ये बात के ये समाज जो है, शेख साहब बाहर रख दीजिए कुर्सियां, जगह है नहीं है। ये समाज जो है सख्त से महफूज है, तुम्हारी हिफाजत कर रहा है, खुद भी महफूज। तो अब ये बात सामने आई तहकीक की रूह से कि ये जो एटमॉस्फियर है हमारे ऊपर, ये है हमारा समाज जो ऊपर है। कुर्रे तो आगे जाके आएंगे, और ये खासा दबीज है। गलती अगर मैं नहीं करता तो 10 या 12 मील तक ये जाता है। ये वो है जिसके अंदर हमारी जमीन की कशिश अभी बाकी रहती है। उससे ऊपर चले जाइए तो ये कशिश का दायरा खत्म होता है। लेकिन बात ये नहीं जो कुरान ने महसूस कहा यह गया है कि ऊपर के जितने बड़े बड़े ये कुर्रे हैं, और सारे कुर्रे सूरज जैसे भी आपकी, उसमें से ये मीटियोर जिनको कहते हैं शहाबे साकिब, ये टूटने वाले तारे, दुमदार तारे जिनको हम कहते हैं, यहां से तो यूं नजर आता है कि वो रोशनी की एक लकीर है जो इस तरह से फिर रही है। ये ऊपर के कुर्रों में से उन कुर्रों के कुछ टुकड़े टूट के नीचे गिरते हैं, और बाज उनमें से इतने बड़े बड़े होते हैं कि वो हजारों मन का वजन होता है एक एक का। अब आप सोचिए कि ऊपर के कुर्रे से इस किस्म का एक टुकड़ा वो गिरे, इतनी तेजी से वहां से आ रहा हो नीचे, इतनी तेजी से तो एक नारियल टूट के आ जाए अगर दरख्त से तो वो सिर फोड़ देगा। ये इतना बड़ा जो कुर्रे का टुकड़ा वहां से टूट के जमीन की तरफ इस तेजी से आ रहा है, वो अगर जमीन के ऊपर गिरे, और हर आन ये टुकड़े टूटते रहते हैं इन कुर्रों से बारिश की तरह, तो जमीन तो रहने के काबिल रह ही नहीं सकती। ये जो एटमॉस्फियर हमारे ऊपर है, इसके अंदर जब वो पहुंचते हैं तो वो इनको पीस देता है। अब उसके पीसने से एक तो ये है कि वो यहां वो पत्थर इतने इतने बड़े चट्टाने गिरती नहीं हमारे ऊपर के खत्म हो जाए, हम वो इस एटमॉस्फेयर के अंदर पिस के रह जाते हैं। और दूसरे ये कि ये जो रोशनी हम तक पहुंचती है, ये दूसरी तरफ मैं चला जाऊंगा, ये एक सब्जेक्ट बड़ा दिलचस्प है। रोशनी जो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचती है ट्रेवल करके, किस चीज के थ्रू ये रोशनी आती है हमें तो ये मालूम ही नहीं। हम तो समझते हैं कि वहां से रोशनी निकलती है, मुझ तक आ रही है। हवा के अंदर ये जो जर्रे होते हैं उनको अब खाक के ही जर्रे कहा जाएगा, ये उन जर्रों की चमक होती है जो दूसरी जगह पहुंचती है। यही मीटियोर या शहाबे साकिब जो पिसते हैं इस फजा के अंदर आकर, पिसने के बाद सुरमे से भी बारीक गर्द बन जाते हैं, उनके जर्रे हैं जो सूरज चांद की रोशनी जमीन तक पहुंचाते हैं। अजीजा ने मन, हम क्या पहचाने खुदा की, ये लोग पहचान सकते हैं, ये बता सकते हैं कि उसने इसे सख्त से महफूज क्यों कहा था इस फजा को। मैं दूसरी जगह आऊंगा तो कहूंगा कि उसने नूर और जिया के दो लफ्ज लाइट या रोशनी के लिए क्यों इस्तेमाल किए,
ये और बातें हैं, ये सारी चीजें साइंटिफिक हैं। और आज का साइंसदान ही इनको अच्छी तरह से समझ सकता है, और उनके समझाने से हम लोग समझे हैं, हम तो उनके रहीने गर्म हैं। और कुरान ने यही कहा था कि कायनात के छुपे हुए हकायक जूं जूं बेनकाब होते चले जाएंगे, हर हकीकत कुरान के किसी न किसी दावे का सबूत बनती जाएगी। इन अल्फाज के मानी तो वो जानते, उन्होंने तासीफ की तो हमारी समझ में भी बात आई कि कुरान क्या किया गया है। इसीलिए वो वज्द में आ जाते हैं जब इन अल्फाज पे गौर करते हैं, और हम इन्हें उसी तरह से वो सात आसमान ऊपर डलों की तरह, और फिर ये कि ये तारे कहते हैं उन शीशे के साथ, ये हैं ये आसमान, उनमें ये जड़े हुए हैं जो अहरात की तरह, हम तो यहां ही हैं, ये लोग बता सकते हैं कि क्या है। कहा ये है खारजी कायनात, और ये सारी सारी खारजी कायनात को किसी साइंस की किताब की तरह नहीं बता रहा, वो कहता है कि तुम देखो तुम्हारे साथ इसका कितना ताल्लुक है। अभी वो लफ्ज आएगा कि ये निजाम इस तरह से क्यों चल रहा है। वह सवरकुम फअहसना सवरकुम, तुम्हें एक फॉर्म दी। अब फिर ये एक बड़ा गहरा मसला आ जाता है, कोई शय महसूस तौर पर बड़ी तौर पर हमारे सामने उसी सूरत में आ सकती है जब वो कोई फॉर्म या शक्ल अख्तियार कर ले। जिस चीज ने तवानाई ने कोई महसूस फॉर्म ना अख्तियार की हो वो महसूस भी नहीं हो सकती, मरी भी नहीं होती। जिंदगी एक फॉर्म के अंदर जब आई है तो उस वक्त हमें पता चला है कि ये लाइफ है। ये कुरान ने जो लफ्ज कुरान ने खुदा के लिए अल मुसव्वर कहा है तो उसके माने पेंटर नहीं है, तस्वीरें बनाने वाला। उसने कहा है कि एब्स्ट्रैक्ट चीजें जो है जो इस तरह से महसूस शक्ल में तुम्हारे सामने नहीं आती उनको फॉर्म दे दी गई है जब वो ये महसूस चीजें बनी हैं तुम्हारे सामने। और तुम्हें जो फॉर्म दिया है कुरान ने, आहसना सोवरा तुम, उसमें प्रोपोर्शन नहायत सही रखी है। दूसरी जगह इंसान के मुतल्लिक आहसन तकवीम भी आया है। आसन के माने हैं बेहतरीन प्रोपोर्शन लिए हुए, एतदाल को लिए हुए। सेहत की डेफिनेशन ही तबीब यही करते हैं कि इंसान के अंदर जितनी अखलात हैं उनकी अगर प्रोपोर्शन सही है उसे सही उसे सेहत कहते हैं, और वो तवाजुन जब बिगड़ता है किसी चीज का उसे बीमारी कहते हैं। इलाज ये है कि वो बिगड़े हुए तवाजन को दुरुस्त कर दिया जाए, इसे आहसन कहा है। कि हमने जो पैदा किया है इंसान को बेहतरीन एतदाल पे, तवाजन बेहतरीन लिए हुए, ये फॉर्म इसको अता की हमने। ये वरजा का कुम मेहनत पे, ये बात पैदा करके छोड़ नहीं दिया है, सामान रबूबियत फराहम किया तुम्हारे लिए, रिजक फराहम किया तुम्हारे लिए। मिन्नत तैयबात नहायत खुशगवार, तैयब के माने मिजाज के मुताबिक, नशो नुमा देने वाला, खुशगवार, इसके अंदर एस्थेटिक टेस्ट भी आ जाता है, इसके अंदर नशो नुमा के सामान भी पहुंच जाते हैं। और अजीब चीज है, अरबों के यहां रिजक कहते थे उस सामान नशोनुमा को जो बर वक्त मिल जाए। क्या बात थी इसको कहूंगी, बर वक्त मिलना भी बड़ा जरूरी है, एक उसका तैयब होना जरूरी है।
और एक वो रिज़्क है कि जो बर वक्त मिल जाता है, बच्चे के पैदा होने के साथ ही पहली चीज तो हवा होती है जिसमें वो सांस लेता है, पहले मौजूद होती है। रहम मादर के अंदर तो अब तक पता ही नहीं चला है कि बच्चा सांस कैसे लेता है। सांस लेने के लिए अब उसके बाद रहम मादर में मालूम नहीं है कि उसकी परवरिश किस चीज से होती है, दूध तो वहां होता नहीं है। पैदा होने के साथ ही दूध के चश्मे उबल पड़ते हैं। कल तक जो वहां दूध नहीं था, इसके साथ ही दूध है, और इसके अंदर इंस्टिंक्ट ये है कि वो फौरन लपक के चला जाता है उधर। इसे किसने बता दिया? ये है जिसे रिजल्ट कहेंगे। सामान नश्वनवा बर वक्त मिल जाना और तैयब होना उसका। कहा देखते हो ये चीजें जिन्हें तुमने कह दिया कि ये तो खारजी कायनात है, इसमें उसके कवानीन हैं, तो हूं हमें क्या ताल्लुक। कहने लगा, कहा कि देखो तो सही, शमसो कमर से लेके और ये दूध की धारों तक, इनका ताल्लुक तुमसे नहीं तो किससे ताल्लुक है यार? ये निजाम जरा बिगड़ जाए तो तुम बाकी भी रह सकते हो। ये सब कुछ कहने के लिए, कहने के बाद कहा ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बकुम, ओ ये है तुम्हारा वो अल्लाह जिसकी तरफ हम तवज्जो दिलाते हैं, ज़ालिकुम अल्लाह, और उसकी सिफत रब्बकुम, तुम्हें नश्व नुमा देने वाला। इन जराया से वो तुम्हें नश्व नुमा देता है। ये है ताल्लुक इस खारजी कायनात का इंसानी जिंदगी के साथ, रब्बकुम। बहुत अच्छा जी, हमारा ही रब कहा नहीं, फतबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, तुम्हारा ही नहीं, तमाम कायनातों, तमाम अकवाम आलम। और फिर वो तबारक का आपको मैंने बताया था अगली दफा, बरकत का लफ्ज जो है इनके यहां अरबी जुबान में, अजीब चीज है। कोई शय जो अपने मकाम के ऊपर मुस्तहकम भी हो और उसमें नशो नुमा भी हो रहा हो, जैसा पौधा अपने मकाम पे मुस्तहकम होता है और बढ़ता भी चला जाता है। ये जो इस किस्म की नशो नुमा होती है कि वो मुस्तहकम हो अपने मकाम के ऊपर और उसके साथ बढ़ता फूलता फलता भी चला जाए, इसको बरकत कहते हैं। तबारक अल्लाह, खुदा का कायनाती कानून, अपने मकाम के ऊपर मुहकम अटल मुस्तहकम और उसके साथ ही सबात के साथ तगैयुर, परमानेंस एंड चेंज, ये है बुनियादी असूल कायनात का। ये एक लफ्ज बरकत के अंदर आ जाता है अरबी जुबान में। खुदा के लिए फतबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, रबूबियत आलमीनी के लिए उसने ये सारा निजाम मुकर्रर किया है। अपने अपनी जगह हर शय अटल मुस्तहकम और समान नशोनुमा देने के लिए बढ़ती फूलती फलती। और बुनियादी चीज उसकी हो अल हय्यु, अल हय्यु, जो खुद जिंदा हो अपनी जिंदगी हयात के लिए, किसी का मोहताज ना हो और दूसरों को हयात दे। हय्युल कय्यूम, दो सिफतें खुदा की कुरान में जो आई है ना, अल हय्य है, यानी उसे ना किसी ने जिंदगी दी हो, वो तो अब खुद जिंदा हो और हर जिंदगी का सहारा जिंदगी देने वाला वो, और कय्यूम जो अपने मकाम के ऊपर मुस्तहकम खुद हो और हर एक को क़याम का सहारा देने वाला हो। एक ही लफ्ज के अंदर दोनों माने होते हैं अरबी की। हय्युल कय्यूम, यहुवल हय्यू, ला इलाहा इल्ला हुआ, कहो
इसके सिवा कोई और भी है जिसका इक्तदार हो इस कायनात के अंदर? अब जितनी चीजें पहले कही गई हैं कोई भी उससे इनकार नहीं कर सकेगा कि वाकई ये साहिब इक्तदार वही हो सकता है जिसने ये कवानीन बनाए और जो इनको अब इस हुस्न खूबी से चला रहा है। मैंने अर्ज किया है कि यूरोप के इरिलीजियस लोग जो मजहब परस्त नहीं है वो सबके सब इस हकीकत को तस्लीम करते हैं कि ये कवानीन किसी के बनाए जो हुए इस कदर अटल और मुस्तहकम तरीके से चल रहे हैं। ला इलाहा इल्लाहु, बस फर्क इतना ही है कि वो खारजी कायनात में इन कवानीन की हमगीरी और इकतदार को तो तस्लीम करते हैं, इंसानों की दुनिया के अंदर आते हैं तो जहां आने के बाद फिर वो ये कहते हैं कि नहीं यहां किसी बुलंद वाला कानून की जरूरत नहीं, यहां इंसान अपने बनाए हुए कवानीन के ताबीय जिंदगी बसर करेगा। ये जिसे डेमोक्रेसी या जमहूरियत कहा जाता है, इंसान खुद मिलके कवानीन बना के खुद उनके ताबे चले, उनसे बाला कोई कानून ना हो। वक्त हुआ तो मैं अभी अर्ज करूंगा कि यूरोप ने जो इतनी ज्यादा ठोकरें खाने के बाद आखिर में डेमोक्रेसी का तसव्वुर जो था इसको वजा किया या तैयार किया और इतने जश्न मनाए इसके ऊपर कि जैसे फिरदौस गुमगश्ता को पा लिया हो। अभी कल की बात है, आज यूरोप के दानिशवार मुदब्बर सियासतदान चीख उठे हैं इस निजाम के हाथ बयाक जुबान कह रहे हैं कि इंसानों के बनाए हुए कवानीन कितने भी अच्छे क्यों ना हों वो इंसानों को महकूम रखते हैं, वो इस काबिल नहीं है कि उनकी इताअत की जाए। कानून वो होना चाहिए जो इंसानों से ऊपर कहीं से मिले। ये वो लोग मुतालबा कर रहे हैं आज। हद आखिर थी डेमोक्रेसी जमहूरियत जिसे उन्होंने कहा था, और पहले तजुर्बे तो फिर भी हजारों साल ले लेते तो फिर कहीं तब्दीली आती थी, इसको तो अभी सैकड़े साल भी नहीं हुए हैं। कल ही रूसों ने ये इंकलाब फ्रांस के बाद ये तस्वुर दिया था और आहिस्ता आहिस्ता अभी तो कोई 100 साल भी नहीं हुआ कि ये नाफिज हुआ है मगरब के अंदर और पुख्तगी का पहुंचा है, वो घुटनियों चलने से पहले ही इसके हाथों वो तंग आ गए हैं। है ला इलाहा इल्ला हू मैंने कहा है, वो यहां आए हुए हैं, वो कहते हैं कि नहीं इंसानों के बनाए हुए कवानीन खा उनकी शक्ल डेमोक्रेसी और जमहूरियत भी क्यों ना हो उससे भी इंसान को वो जिंदगी नहीं मिलती जिसकी आरजू है इसके दिल में। ला इलाहा इल्ला फदऊ हो मुखलिसीना लहुद्दीन, कहा इसकी अतायत करो खालिस इसी की अतायत, इसमें किसी और को शरीक ना करो। खालिस कवानीन है खुदाबंदी की अतायत, और दीन के माने यहां अतायत क्या है, मुखलिसीन लहुद्दीन। और फिर वो फदऊ के मुतल्लिक मैंने कहा था ना कि जिसके माने दुआ जहां से निकला है हमारे यहां लफ्ज, तो हमारे यहां तो वो दुआ के माने जो है आप जानते हैं जो जिस माने में ये लफ्ज आता है, दुआ के माने इनके यहां इतायत अख्तियार करना फरमा बरदारी अख्तियार करना हो। हम तो मांगते हैं ना खुदा से कुछ दुआ, वो भी हम यानी कभी सोचते नहीं कि इस फिक्रे के वैसे भी माने किया है खुदा से दुआ मांगो। यानी दुआ वैसे तो तुम खुद मांग रहे हो कुछ, इसे कहते हो तुम दुआ, और खुदा से दुआ मांगते हैं और वो दुआ के माने कहता है कि अतायत करो हमारे कवानीन की करीब हुकुम, तुम देखो मैं कैसे जवाब देता हूं इसका। और हमारे जहनों के अंदर है कि वो बैठे हुए या अल्लाह ये कर दे, या अल्लाह फलां का सदका ये कर दे, यानी खुद नहीं कुछ करके देता तो उसी की सदके में कुछ कर दे, किसी भी से मालूम। फदऊ हो मुखलिसीना लहुद्दीन, और इसके बाद वो आई बात
कि क्यों उसी को पुकारो और उसी की मानो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यहां से बात शुरू की है वही आ जाता है वो रब्बिल आलमीन। किसी गुरु का नहीं, फिरके का नहीं, कौम का नहीं, अहले मजहब का नहीं, हमारा नहीं, तुम्हारा नहीं, आलमीन का रब। वजह हमदो सताश। अब मैं दूसरे लफ्ज है नहीं हमारे पास हमद के लिए, वरना आपको तो मालूम है ना कि हमद के क्या माने हैं। नहीं मालूम है तो मेरे लुगात में देख लीजिए, ये बड़ी अहम चीज है ये हमद का लफ्ज जो है। और वहीं से बात ये आएगी कि कुरान में अरबी जुबान के अंदर तो ये जिसे आप प्रेज या तारीफ कहते हैं किसी करना, इसके लिए तो कितने अल्फाज हैं। और फिर मदा का लफ्ज तो आम है, हमारे यहां भी इस्तेमाल होता है, सना का लफ्ज है, लेकिन कुरान करीम में सिर्फ हम्द का लफ्ज आया है खुदा के लिए। पर ये फिर मालूम होता है बुनियादी तौर पर जब देखते हैं कि अरबों के यहां हम्द और मदा में क्या फर्क था। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब यहां तक पहुंचाने के बाद हजूर से कहा, कुल इन्नी नुहीतु अन आबुदल्लज़ीना तद्उना मिन दूनिल्लाह। तुमसे कहा कि इनसे कह दो मैं तुम्हें मना करता हूं, रोकता हूं इस बात से कि जिनकी अतायत करने के लिए तुम बेचैन हो या अतायत करते हो खुदा को छोड़कर, मैं रोकता हूं कि उनकी अतायत मत करो, मना करता हूं। वो जो नहीं का लफ्ज आता है ना, नहीं अनिल कोशा, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, इसके माने रोकने के होते हैं। और रोकना सिर्फ वाज़ और नसीहत से नहीं है, जिस तरह अमर बिल मारूफ के अंदर हुक्म देने की बात है, कानूनन एक चीज का मारूफ को कानूनन मनवाने की बात है, नहीं के माने भी यही होते। कहा कि मुझे इन्नी नहीं तो अन आबुदल्लज़ीना, पहली चीज तो अपने मुतल्लिक है कि मुझे रोका गया है इस बात से, मना किया गया है कि मैं उनकी अतायत करूं जिनकी अतायत तुम करते हो, मुझे इससे रोका गया है। यहां फिर दो लफ्ज आगे आते हैं जो बताते हैं कि एक डिक्टेटर के रोकने में और वो जो कुरान के मुताबिक रोकने और अमर हुक्म करने का इख्तियार रखता है या ये जिम्मेदारी लेता है, दोनों में कितना फर्क है। कुरान तो इशारों किनायों में बात कह जाता है जो बुनियादी और असूली होती है, सियासी निजाम की लिम बता दी यहां। एक तरफ खुदा की अगर लफ्ज यही बोलना है डिक्टेटरशिप की, तो ये कैफियत है कि या तुम माजरीद या फलो माजिशाओ, जो चाहता है करता है, जैसे चाहता है हुक्म देता है, ये ठीक है। लेकिन कहा कि ये हमारा आलम अमर जो है जहां हम इन चीजों के फैसले करते हैं, ये वहां की बात है, वहां कैफियत यही है खुदा के इख्तदार की। सवाल ही नहीं किसी से वो मशवरा करे, सवाल ही नहीं कि किसी को वो बताए कि मैं ये क्यों करता हूं। वो तो वो आलम अमर है ना, उसने कहा जो आलम अमर हमारा है जहां ये प्लान सारे तैयार करता है खुदा, ये वहां की बात है। यहां आलम खलक जब इसने मखलूक यहां पैदा कर दी है, तो यहां साथ ही कहा कि हमने ये कायनात की तखलीक की, व कदरना व तकदीरा, और इसके लिए कवानीन बना दिए। इतना बड़ा, वही मैं फिर कोटेशन में कहता हूं, डिक्टेटर आमिर या हुकुम माजरीद वाला, तो जब यहां तुम्हारे लिए कोई हुक्म देगा तो वो ठीक है, उसका हुक्म है, एक डिक्टेटर का हुक्म है। लेकिन आपको मालूम है कि उसने ये क्या कहा है, उसने कहा है कि हमने किताब नाजिल की, आकाम और कवानीन के मजमूआ दिया, किताब नाजिल की और हिकमत भी साथ हमने नाजिल की, हर कानून की डिवाइड ऑफ इट भी हमने साथ बताया, रीजन दिया उसके लिए,
ये बताया कि क्यों हमने ये हुक्म दिया है। अब यहां फर्क आ गया, डिक्टेटर ये नहीं बताता कि क्यों कहा, हमारा हुक्म है ये मानना होगा। वो किताब तो देता है, हिकमत नहीं देता। वो जो आलम अमर में खुदाई है, वो इस आलम खल्क में डिक्टेटर अपनी खुदाई करता है। याकुम हमारा युरीद जफलो माज शाह, हम जैसा चाहे हुक्म देंगे, जो जी में आएगी हम करेंगे। वो कहता है कि ये तो इख्तियार खुदाबंदी है, और खुदा ने भी इसको अपने यहां महदूद रखा है आलम अमर के लिए। खुदा भी तुम्हारी इंसानों की दुनिया के अंदर जब कानून बनाता है तो किताब के साथ हिकमत नाजिल करता है। जिस कानून में हिकमत ना मनाई जाए अजीजा ने मान, वो है आमरियत। और हमारी इंसानों की दुनिया में तो खुदा जैसा आमर मुतलक भी अपने आप को आमर की हैसियत से नहीं लाता, वो किताब के साथ हिकमत खुद नाजिल करता है। ये हमने कहा है, क्यों कहा है, आओ तुम्हें बताएं क्यों कहा है, क्या रीजन है इसके लिए, क्या दलील है इसके लिए। जिस किस्म का मैंने कहा था ना कि खुदा का तसव्वुर हो किसी कौम में, उसी कौम का उस कौम का अपना माशरत का मईशत का सियासत का नक्शा होता है। अगर वो खुदा के हुक्म पे चलने वाली कौम है, मैं उसका कह रहा हूं, अपना नहीं कह रहा, हमने से तो आशा अपने आप को खुदा समझ रहा है। जिस कौम के सामने खुदा का ये तसव्वुर हो कि वो किताब देता है और साथ हिकमत देता है, अजीजा ने मन, उनका सियासी निजाम दो लफ्जों के अंदर तय हो जाता है। किताब उनकी उस कौम की कानून का जाब्ता खुदा का दिया हुआ, इंसानों का नहीं। वो कहता है किसी इंसान को इसका हक ही हासिल नहीं कि किसी दूसरे इंसान से अपना हुक्म मनवाए। हत्ता के वो कहता है कि माकान अल बशर ने यूती उल्ला किताब वल हुक्म वल नबूवता तुम यकूल अल्लास कूनू इबाद अली मिन दूनिल्ला। किसी इंसान को इसका हक हासिल नहीं, खा उसे कानून साजी के सियारत हों, इंतजामिया के हों, वो नबी भी क्यों ना हो, कि दूसरे इंसान से कहो कि मेरे मातूम बन जाओ। अल्लाह अकबर। किताब तो ये, और उसके साथ हिकमत। बात यहां से इनसे कहिए कि बीच में ना बोले, ये कौन सा है ये रोकू इनसे। अच्छा वो बेचारा बोला बात।